हम पादुम से निकल चुके हैं, रात को यहीं पे स्टे किया था। आगे पेट्रोल पंप पे तो मैं सोच रहा हूँ थोड़ा सा जो कैन लिया वो भी थोड़ा सा फिल करवाते हैं, क्योंकि आगे ज़रूरत पड़ जाएगी। तो देखते हैं, आगे रोड बड़ा ही कह रहे थे लोग ख़राब है, चल के पता लगेगा। हाँ, ये तो जम्मू से जाना हमने ले। हाँ हाँ ठीक, चले जाएगा ना, नहीं पहुंचेगा, चढ़ जाता है। हाँ हाँ ठीक है। अभी लोकल टैक्सी ड्राइवर मिला है, कह रहा है कि जो पास है वो बहुत ही ज़्यादा स्टीप है, तो शायद बाइकें नहीं चढ़ेंगी। बट मेरे को नहीं लगता ऐसा कुछ होना चाहिए सिस्टम यार। बाइकें क्यों नहीं चढ़ेगी अगर गाड़ी चढ़ सकती है। और काफ़ी बाइकर जाते भी, ऐसी बात नहीं है, ये तो फिर हिमालयन है। देखते हैं वहाँ पहुँच के, कोई सीन नहीं है इतना, गाड़ी लेंगे, धक्का लगाना पड़ेगा, धक्का लगा लेंगे यार, फिर क्या होगा। 4 बंदे 5 बंदे हैं, एक बंदा चलाएगा, 4 धक्का मार देंगे। अब निकले हैं तो करना तो है ही। तो ये है किलीमा ब्रिज, रुकते हैं यहाँ पे थोड़ी देर, बाकी का वेट करेंगे। और देखिए छोटी छोटी डेंस, स्मॉल लेपर्ड्स और बाकी जो वाइल्ड लाइफ है यहाँ की उसके लिए। और यहाँ पे बाइक्स बंद हो गई हैं, चढ़ाई बड़ी है और ऊपर से सामान बड़ा ज़्यादा डाला था। विकास भैया की भी पीछे बंद हो गई है, मैंने भी अपनी रोक के रखी है गियर पे। अभी आएंगे धक्का मारेंगे तो चढ़ेगी शायद ऊपर। दे उनके वाले को धक्का दे पहले। दे दे धक्का दे, धक्का दे। दे यहाँ धक्का, दाने देना थोड़ा सा धक्का। जा बुरी हालत हो गई यार, देख रहे हो।
बहुत ज़्यादा स्टीप है और हमने सामान बहुत बांध रखा है, चक्कर यार उस पर भी और इस पर भी। ये देखिए ये सामान था, टूल मेरे पास है सारा, अपना सामान। अब ये धक्के दे रहे हैं, धक्का दे के ही पहुँचेगी ऊपर तक। मेरी वाली तो चलो पहुँच गई, उसका मुश्किल लग रहा है। बस थोड़ा सा रह गया। नाना लेसन ये है कि जब भी इस रूट पे आओ सामान थोड़ा कम मिलाओ। तो अभी हम वापस पादुम से निकले हैं, वापस उसी रोड पे कारगिल की, क्योंकि एक्चुअली हमें पता नहीं था जो सिरसिर वाला रोड है उस पर लोडेड बाइक नहीं जाती। अगर आपके साथ गाड़ी है आप उसमें अपना सामान छोड़ सकते हो, और आपके साथ पीछे एक पिलन है जो धक्का दे सकता है बाइक को, तभी चढ़ेगी वहाँ पे, क्योंकि काफ़ी स्टीप चढ़ाई थी। तो वीडियो में देखा ही था आपने कैसे बाइक से मतलब हिमालयन को भी दिक्कत आ रही थी, क्योंकि लोड काफ़ी था। आज भी मैंने विकास भैया की बाइक में दिक्कत था तो उनका लोड भी अपनी बाइक पे रखा है। पता नहीं मेरे को आगे मेरी बाइक भी खींचेगी कि नहीं खींचेगी, कल तो बहुत दिक्कत कर रही थी। अभी फिर हमने डिसाइड किया कि दिन ख़राब करने से अच्छा जहाँ हम डाचा से भी जा सकते थे, पर वहाँ पे भी थोड़ी सी स्टीप है चढ़ाई, और वाटर क्रॉसिंग्स भी है, तो सामान भी ज़्यादा है, तो हम वो रिस्क नहीं लेना चाहते थे। तो इसलिए हम सोच रहे हैं कि आज यहीं से कारगिल वाली रोड पे वापस चलेंगे, और अगर हम कारगिल टाइम पे पहुंच जाते हैं कोई 4 बजे तक, तो शायद हम ले के लिए भी वहाँ से निकलेंगे और 7-8 बजे तक ले पहुँच जाएंगे। अभी देखते भी पेट्रोल करवाते हैं, क्योंकि कल जब हम गए थे तो तब डलवाया था तो 50-60 किलोमीटर तो चला ही लिया है। तो टैंक थोड़ा सा फुल करा देंगे। कल दिक्कत आ रही थी मेरी हिमालयन में भी काफ़ी, मेरे ख्याल से फ्यूल इंजेक्टर में शायद कचरा है, वो अब ले जाके दिखाते हैं, कराएंगे चेक। फ़िलहाल के लिए थोड़ी देर के लिए अच्छी रोड का मज़ा ले लेंगे। और बड़ा यार मतलब ऐसा लग रहा है कि साला सिरसिला भी नहीं था यार, वो तो अभी पता नहीं लिंकशेड वाला जो लिंकशेड टॉप पता नहीं कुछ कहते हैं उसको, उसी टॉप की इतनी स्टीप हाइट थी, तो हमें तो मुश्किल ही लग रहा था कि सिंगेला और सिरसिला हम पहुँचेंगे। और लोड नहीं होता तो काफ़ी, फिर बाद में बंदों ने बताया कि अगर आपकी बाइक पे लोड नहीं होता तो शायद आप मतलब जा सकते थे। और वो पुलिस वाले भी तो कहते हैं काफ़ी बंदे जाते हैं तो वापस आ जाते हैं वहाँ से, कोई वो नहीं है, क्योंकि हाइट ही ऐसी है। ऊपर से वहाँ पे काम लगा तो हर जो टर्न आता है, टर्न पे क्या है वहाँ पे उन्होंने जो मिट्टी होती है ना, वो ढेर मिट्टी का लगा के रखा हुआ है। तो अगर आप पीछे से थोड़ा तेज़ भी आओगे तो आपको टर्न पे वो उस मिट्टी की वजह से ना बाइक स्लो करनी पड़ेगी, और जैसे ही स्लो होगी उसके बाद वो बाइक ऊपर नहीं चढ़ेगी। फिर आपको बंदा चाहिए, और कितने मेरे ख्याल से 10-15 लूप्स तो हमने कर लिए थे, और अभी और ऊपर भी था। तो मतलब कितनी बारी बंदा बेचारा कोई दूसरा आके तो आपको मतलब पीछे से पुश देगा। तो सिरसिला सिंगेला अब नेक्स्ट टाइम के लिए, क्योंकि हमें ट्रिप भी इंजॉय करना है, खाली ये नहीं था कि पास करके निकल जाना है, ट्रिप भी इंजॉय करेंगे। अभी पहले पेट्रोल डलवा लेते हैं।